शियानी की है, जहाँ कई सारे पशु पक्षी अपना जीवन बसर कर रहे थे। उसी आशियाने में एक गरीब टुनटुनी नाम की चिड़िया अपने बेटे चिंटू चुड़ा के साथ एक छोटे से घोंसले में रहती थी। एक दुर्घटना के चलते टुनटुनी चिड़िया के पति का निधन हो गया था। तब से टुनटुनी चिड़िया अकेले ही अपने बेटे चिंटू चुड़ा का पालन पोषण करने लगी। टुनटुनी चिड़िया अपना जीवन बिताने के एक सेठ कौवे के घोंसले में सफाई का काम करती थी। एक दिन सवेरे, चिंटू बेटा, मैं जा रही हूँ, आप अपना ध्यान रखना और हाँ, घोंसले के बाहर मत निकलना। नहीं माँ, मैं कहीं नहीं जाऊँगा। टुनटुनी चिड़िया उड़ते हुए सेठ कौवे के घोंसले में चली जाती है। सेठ कौवे का घोंसला वहीं पास में था। उधर चिंटू चुड़ा